हाय फ्रेंड्स, हाउ आर यू ऑल? वेलकम बैक टू माय चैनल। और देखिए आज मैंने क्या बनाया है। सो these are pani puris and this is homemade pani. Then ये आलू का अंदर का फीलिंग और थोड़ा सा onion and chaat masala. So I'm going to eat it. So first puri, I'm adding aloo to this. थोड़ा सा onion and pani. So this is the first puri of mine which I prepared at home. So I'm going to eat. मुझे पता है सबको टेम्पटेशन हो रहा है ना? गिव इट अ थम्स अप देन. आपके गैंग से ये लड्डू कौन खाएगा? समझ मैंने बोला अच्छा ठीक है, चलो एक ना एक तो खाना पड़ेगा. Amazing. It's amazing. So I'm going to eat second puri. तीन लड़कियों को ऐसे लगता है कि मनदीप यहाँ पे सबसे चेप है. Whoever likes pani puri, give it a thumbs up. राखी और वीरपाल ने. And it's homemade pani puri. So it is totally hygienic. और देखिए, वीडियो को लाइक नहीं किया तो जिसको पानी पूरी अच्छी लगती है उसको पानी पूरी नहीं मिलेगी. तो लाइक करना मत भूलिएगा. बाय बाय.